हे गाइस, वेलकम टू चीदा मोटर्स। माय नेम इज़ राजेश चीदा। मित्सुबिशी RVR ये गाड़ी मिस फायर कर रही थी। इसके ये स्पार्क प्लग हैं जो हमने निकाले हैं, जो इसमें से निकले हैं। ठीक है, ये नंबर आप इसका देख सकते हैं। यही सेम नंबर के प्लग हम लेके आए हैं जो इसमें लगाएंगे। इसके अलावा ये इसका एयर फिल्टर है जो चेंज करेंगे हम। ठीक है, और ये इसके इंजेक्टर है जिनको हमने सर्विस करवाया है। और ये इसके रिंग हैं इंजेक्टर्स के जो ख़राब हो चुके थे, तो ये दूसरे रिंग हम इसमें लगा रहे हैं। ये नए रिंग लगा रहे हैं, ये रिंग इसमें ख़राब हो चुके थे। और फ्रंट से भी मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी सारी। आ जाए जी, देख सकते हैं कि ये इस वक्त ये इंजन है इसका, इस पर हम काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसके प्लग चेंज करने से और इसके इंजेक्टर सर्विस करने से, कोयले वीक थी, हमें कोयले इसकी नहीं मिली है, लेकिन हम फ़िलहाल इन्हीं कोयलों को यूज़ करेंगे ताकि ये गाड़ी स्टार्ट हो सके। और फिर उसके बाद देखेंगे